Hi everyone, welcome on board. Lot of you people have been asking me this question कि सर जुलाई मंथ से प्रिपरेशन स्टार्ट करूँ तो क्या मेरा कैट हो सकता है कि नहीं हो सकता है। भाई मैं आज आपको दो स्टोरी बताऊंगा, दो बच्चों की, एक बंदी गई एफएमएस और दूसरा बंदा गया आईआईएम कैलकाटा। उन दोनों की स्टोरी बताऊंगा। बोथ ऑफ देम स्टार्टेड प्रिपेयरिंग समवेयर इन द जुलाई एंड अगस्त मंथ। पहली बात, अपने आप को दो तीन सवाल पूछो। पहला सवाल पूछ, तेरे को करना है कि नहीं करना है। ठीक है, आई हैव ट्रेन मोर देन 10,000 स्टूडेंट्स इन द पास्ट कपल ऑफ ईयर्स, फुल टाइम क्लासरूम, ऑनलाइन, बहुत अमेजिंग। 1000 बच्चे आईएम्स गए, मैंने तो पढ़ाया हुआ है, मेरे को तो पता है। आई नो व्हाट आर द स्किल्स व्हाट आर रिक्वायर्ड टू क्रैक कैट एज, उसके बारे में डिटेल बताऊंगा आज इस वीडियो के अंदर। और जो लोग अभी प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो, करना है नहीं करना है, पहला क्वेश्चन अपने आप को पूछ ले, करना है। अगर तेरे को करना है तो ये वीडियो एंड तक देखना, और अगर तेरे को पसंद आएगा तो लाइक भी ठोकना। शुरू कर रहा हूँ भाई सेशन, लेट्स बिगिन द पार्टी। नंबर 1, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट। अगर तेरे को कैट की प्रिपरेशन करनी है, मैं तुम्हें स्टोरी थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। पहले अपन फटाफट देखते हैं कि करना कैसे, क्या क्या चीज़ें बताने वाला हूँ। पहली बात, 5 महीने हो सकता है कि नहीं हो सकता, कितने लोग कैट देते, कितने लोग पहुंच नहीं पाते हैं, और एक क्वेश्चन किसको करना है किसको नहीं। 3 लॉकडाउन अनाउंस करूंगा आज मैं, लॉकडाउन 1, लॉकडाउन 2, लॉकडाउन 3। पता नहीं अभी कोविड के टाइम पे मोदी जी लॉकडाउन लगा रहे हैं, पर तुम्हारे लिए मैं लॉकडाउन लगाऊंगा इंडिपेंडेंस डे तक, उसके बारे में बात करेंगे। और फिर 2 अप्रोच होती है, एक सेक्शन अप्रोच रहूँ, 2 सेक्शन की अप्रोच करूँ, क्या करना चाहिए। फिर कुछ ऐसे टॉपिक्स जहाँ पे 70% ऑफ द कैट का सिलेबस इन टॉपिक्स के अंदर से आता है, उसके बारे में बात करेंगे। टुवर्ड्स देन मैं आपको पूरा प्लान ऑफ एक्शन बताऊंगा। क्विक अपडेट, हमारा एक नया बैच भी स्टार्ट हो रहा है, विच इज स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे। इफ यू वाचिंग दिस वीडियो लेटर ऑन, अगर मंडे के बाद ज्वाइन करोगे तो वेट मत करना अगले मंडे की, हर मंडे को नया बैच लॉन्च होता है। वेंसडे और फ्राइडे से भी स्टार्ट कर सकते हो, वेंसडे और फ्राइडे को मैं पढ़ाता हूँ। मेरे सेक्शन काफ़ी कैप्सूल बेस्ड रहते हैं, मतलब एक सेशन अटेंड करेगा, तेरे दिमाग के कपाट खुल जाएंगे, फिर अगला सेशन अटेंड कर सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। और जो लोग सेल्फ स्टडी कर रहे हो उनके लिए भी ये वीडियो है, आपको काफ़ी मजा आएगा। ठीक है भाई, स्टार्ट कर रहा हूँ सेशन, लेट्स बिगिन द पार्टी। नंबर 1, क्या कैट 5 महीने के अंदर हो सकता है? डेफिनेटली हो सकता है, अगर तू चाहेगा करना। अगर तू नहीं चाहेगा करना तो नहीं हो सकता। ठीक है, नाउ एवरीवन यू टॉक टू, पीपल आर लूजर्स ऑल अराउंड। वाई दे आर लूजर्स ऑल अराउंड? उनको पूछो, तुम्हें लोग बोलेंगे यार मैंने बड़ी पढ़ाई करी थी फिर भी कैट नहीं हुआ, मैंने 6 घंटे पढ़ाई की थी। उसको बोल 6 घंटे पढ़ाई की थी, वेरी गुड। 5 महीने के लिए पढ़ाई की थी, नहीं, एंड में मैंने 6 घंटे पढ़ाई थी फिर नहीं हुआ था। ठीक है, पर अच्छी बुरी बात यह है कि कैट के अंदर वो लोग बहुत कम है जो कि, बिकॉज जो लोग क्रैक कर पाते हैं वो आईएम से चले जाते हैं, वो एफएमएस पे चले जाते हैं, वो आईएम अहमदाबाद। जो बाकी लूजर जो नहीं कर पाए उनसे तुम बातें करते हो, वो तुम्हें डीमोटिवेट करेंगे। मेरा एक हम्बल रिक्वेस्ट है, किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप पे तुम लोग हो, किसी भी टेलीग्राम, कुछ नेगेटिव बातें हो रही है, वो ग्रुप छोड़ दे भाई, वो ग्रुप छोड़ दे। नहीं तो वो वाली चैट डिलीट फॉर मी कर दे, उसको निकाल दे। नेगेटिविटी विल किल यू फॉर श्योर, बिकॉज आई नो इफ यू बिलीव इन योर सेल्फ यू गाइस कैन क्रैक इट। मैं हमेशा बोलता हूँ, स्ट्रैटेजी मेरी, मेहनत तुम्हारी, और भगवान का हाथ। भगवान का हाथ भी थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है। भगवान का हाथ क्यों जरूरी है उसके बारे में पहले बताता हूँ आपको। ये देखो, ये पूर्वी एफएमएस की बंदी, ये भी एफएमएस, इसकी मम्मी के साथ वीडियो किया था। सर पूर्वी निगम दिस साइड, वन ऑफ हिज स्टूडेंट्स, थैंक्स लॉट फॉर योर एफर्ट्स, हेल्प इट, गोइंग टू आस्क पीपल टू जॉइन कैटकी इफ दे नीड हेल्प, टुडे आई कुड कन्वर्ट एफएमएस बाय गॉड्स ग्रेस। बहुत प्यारी बंदी है। इट वाज रियली नाइस इंटरेक्टिंग विद यू, प्रॉब्ली द फर्स्ट टाइम आई कुड टॉक टू यू डायरेक्टली। मतलब एक बार तुम्हारी कॉल आ जाती, देन हमारे जूम कॉल्स बहुत सारी। बहुत लोग बोलते हैं सर आपके साथ जूम कॉल करनी, अभी तू कन्वर्ट कर, मैं खुद बोलूँगा चल जूम कॉल कर, हाँ मैं तेरा खुद रिव्यू मांगूंगा, वो टेंशन की बात नहीं है। तो बहुत प्यारी बंदी है, इसका मैं रिव्यू मांगा। आई जेन्युइनली वांट टू थैंक यू फॉर ऑल एफर्ट्स। एक बात करना, वीडियो तो सुन रहे हो, बट अगले साल अगर अच्छे कॉलेज गए एक ऐसे मैसेज ड्रॉप कर देना, लाइफ इज गोना बी गुड। ये है पूर्वी एफएमएस जा रही है इस साल, जनरल कैटेगरी 99.3 के आसपास इसका ओवरऑल कैट, 99.3, 99.4, और नॉन इंजीनियर और भाई मेडिकल बैकग्राउंड से, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, हाँ मेडिकल, ना तो इंजीनियर है ना तो बीकॉम बीएमएस है। ठीक है, तो भाई शुरू करते हैं सेशन, लेट्स बिगिन। 2.33 लोग कैट दे रहे हैं, 33,000 तो लोग पहुंच ही नहीं पाते हैं। क्या बात कर रहे हो सर? बिल्कुल सही है, लास्ट ईयर भी 2.33 लोगों ने कैट दिया। 33 के लोग कैट का फॉर्म भरेंगे, फॉर्म आ जाएगा जुलाई में, पर वो पहुंच नहीं पाएंगे। सर क्या बात कर रहे हो? बिल्कुल विल नॉट बी एबल टू रीच कैट एज वेल, पहले डर जाएंगे। तू पहला प्रॉमिस कर अपने आप को, नीचे कमेंट करके बताना मैं कैट दूंगा और मैं पक्का देके जाऊंगा, फॉर्म भरूंगा। तो पहली बात तो अपनी ये विन होगी, अपन लास्ट के 33,000 में से नहीं है। नेक्स्ट वन, इन दिस एंटायर प्रिपरेशन में पूरा प्लान बताने वाला हूँ, बट यार डोंट क्वेश्चन योर सेल्फ। अपने आप को सवाल जवाब मत करना, मॉक के अंदर नंबर आ रहे हैं नहीं आ रहे, अपने आप को सवाल जवाब मत करना। भगवान का साथ चाहिए, 30 मॉक्स तेरे को देने ही पड़ेंगे, उसके बारे में बताता हूँ आपको। डोंट क्वेश्चन योर प्रिपरेशन। आई ऑलवेज से फाइंड अ गुरु, जिसके साथ लह जुड़ जाए। मेरे साथ लह जुड़ गई तो मेरे को फॉलो करो, जिसके साथ लह जुड़ गई फिर अंधाधुन फॉलो करना है, सवाल जवाब नहीं करने हैं। ठीक है, अब बात करते हैं लॉकडाउन की। पहली बात भाई, 15 अगस्त तक अपने आप को लॉकडाउन कर ले। मुझे नीचे प्लेज प्लेरो कमेंट के अंदर, चैट के अंदर प्लेज लिखना, आई प्लेज कि अगस्त 15 के पहले मैं प्रिपरेशन छोड़ूंगा नहीं, कुछ भी होता है यार, क्योंकि ये टाइम ऐसा है, ये थोड़ा स्ट्रेस वाला टाइम हो चुका है। अभी क्या होगा सर, मैं लास्ट मंथ प्रिपरेशन शुरू की, अभी शुरू करूँ हो पाए, ये बहुत स्ट्रेस है। ये जुलाई से लेकर 15 अगस्त
तक स्ट्रेस बेस्ड टाइम है, तुम इतना प्रॉमिस करो। ये अप्रॉक्सीमेटली 40-45 दिन होते हैं। मैं तुम्हें 40 डेज चैलेंज के बारे में बताऊंगा, जिसके बाद अगर ये लॉकडाउन मेरे साथ करना चाहते हो मैं भी तुम्हें लॉकडाउन करवा सकता हूँ, नहीं तो खुद बैठ के अपने आप को लॉकडाउन कर ले। 15 अगस्त तक तो मैं प्रिपेयर करूंगा। एक बार तू वहां पहुंच गया, सेकंड बैटल रहेगी तेरे पास 2 महीने का टाइम रहेगा, लॉकडाउन नंबर 2 जो कि रहेगा अक्टूबर 15 तक। फिर मैं तेरे को बोलूंगा अक्टूबर 15 तक, ये मेरा बर्थडे भी बाय द वे अक्टूबर 15, हाँ नोट कर देना, विश करना तुम मुझे, बहुत अच्छा लगता है बर्थडे, बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं। बट एनी विच वेज लॉकडाउन नंबर 2 है 15 अक्टूबर तक तेरे को लॉकडाउन करना है। उसके बाद तू लॉकडाउन नंबर 2 तक जी पाया ना, लॉकडाउन नंबर 3 अपने आप हो जाएगा, तू अपने आप को लॉक कर देगा। लॉकडाउन नंबर 1 में अगले 40 दिन 45 दिन के अंदर अपनी पूरी फाउंडेशन खत्म कर लेना। जो एक वीडियो बाद में देखोगे भाई, फाउंडेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में बताने वाला हूँ कौन सी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फाउंडेशन में भी 70% कैट वहीं से आता है जहां से मैं बताने वाला हूँ। आगे चलते हैं। लॉकडाउन नंबर 2, यहां पे तू अपनी दिमाग की थोड़ी भसड़ मचाएगा, भसड़, दिमाग की थोड़ी भसड़ मचेगी और अपन थोड़े टफ क्वेश्चंस करेंगे। टफ क्वेश्चन मतलब पुराने कैट के पेपर उठा लिए, पुराने कैट के पेपर सॉल्व करने शुरू कर दिए, एकदम बैठ के पिछले 5 साल के पेपर उठा लिए, 10 साल के पेपर उठा लिए, 15 साल के पेपर उठा लिए। कैट 2003 2004 के पेपर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी आप देख सकते हो। फिर देखना शुरू किया, IIM अहमदाबाद ने 2015 में पेपर सेट किया था, क्या किया था उन्होंने, तो टफ क्वेश्चन करने शुरू करने हैं। 15 अगस्त तक अपने आप को जज नहीं करना है, स्टे रूड, नंबर आए ना आए, और कोशिश करना इस टाइम पे तो अप्रॉक्सीमेटली 4 या 5 मॉक भी दे चुका हो। एवरी वीक एक मॉक देगा तो 40 दिन के अंदर तू 5 से 6 मॉक आराम से निकाल सकता है। कई लोग 2-2 भी देते हैं। प्रिपरेशन हुई है नहीं हुई है, आप लोग एक जाके मॉक दे सकते हो। वो एक्लिमेटाइजेशन फेज होता है। एक्लिमेटाइज मतलब अपने आप को देखो यार, पेपर कैसा है, क्या क्या ना। 30 मॉक्स का मैं आपको एक्सेस दूंगा, 30 मॉक तुम्हें मिलेंगे, उन 30 मॉक लेके हर बार हर वीकेंड पे अपन करते जाएंगे। तो भाई रूल नंबर 1, इसके अंदर टफ क्वेश्चन करेंगे और 2-2 टॉपिक्स को कंबाइन करेंगे। यहाँ पे पहले 40 दिन में बैठ के अपना आराम से टाइम स्पीड डिस्टेंस पर, टाइम एंड वर्क पर, मिक्सड डिवीजन कर, पूरा सिलेबस खत्म कर और अपना स्वॉट एनालिसिस कर लेना। व्हाट इज स्वॉट एनालिसिस? यार ये चीज मेरे को आती है और ये चीज नहीं आती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैट इज ऑल अबाउट नॉट डूइंग द क्वेश्चन एज वेल। क्यों भैया, ऐसा क्यों नॉट डूइंग द क्वेश्चन? यार 76 सवाल आते हैं, जो टॉपर बच्चा आता है वो 35 सवाल ठीक करके आता है, ठीक है। जो टॉपर बच्चा है वो 35 सवाल ठीक कर रहा है, अप्रॉक्सीमेटली 50% के आसपास, और 35% ठीक करेगा तुम 99 परसेंटाइल में रहते हो। मेरे लिए 99 परसेंटाइल टॉपर है। व्हेन यूर 1% इन द एंटायर कंट्री यूर अ टॉपर। 99%, 2 लाख लोग कैट देने जा रहे हैं, 99 परसेंटाइल मतलब तुम टॉप 1% में हो, टॉप 1% मतलब 2000 लोगों में से हो। तो 2000 लोगों में आ गया, तेरी पार्टी ऑन है, कोई ना कोई अच्छा है तेरे को मिलना ही मिलना है। लॉकडाउन नंबर 2 के अंदर तुम मॉक्स देने और करेगा और कोशिश करना यहाँ पे तेरे 10 मॉक्स के आसपास हो जाने चाहिए, जो कि मैं आपको दूंगा। बाय द वे कैटकिंग के मॉक्स आर कॉल्ड एज रियल कैट मॉक्स। इफ यू आर नॉट अ कैटकिंग स्टूडेंट आई वुड रिकमेंड यू टू गेट दोज मॉक्स। हर मॉक का एनालिसिस डन बाय टॉपर्स, मैं नीचे लिंक दूंगा उसका, उसके बारे में बात करते हैं। और हर संडे को एक लाइव टॉपर उनके साथ बैठता है और हर संडे को 3 घंटे अपन हर मॉक को खोल के एनालिसिस भी करते हैं। काफी अमेजिंग सेशन रहता है। लॉकडाउन नंबर 3, यहाँ पे जाके तेरी पतंग उड़ चुकी होगी, तूने अप्रॉक्सीमेटली 15 मॉक दे दी होगी और यहाँ पे तेरे को बैठ के 15 मॉक्स और देने। यहाँ पे तेरे को पक्का पता चल गया ये तेरी वीकनेस है, पक्का पता चल जाएगा यार पैरा जंबल नहीं हो पा रहा, पैरा समरी नहीं हो पा रहा, यार PNC नहीं हो रहा, उसको साइड में लिख के खोपचे में लिख ले। और वो वीकनेस तेरी 76 क्वेश्चन जो कैट के अंदर आते हैं, उस 76 में से यार 10 क्वेश्चन होंगे, 12 क्वेश्चन होंगे, नो प्रॉब्लम, 16 क्वेश्चन भी होंगे, जो बाकी 60 क्वेश्चन है ना मेरी जान, वो तेरे सेट होने चाहिए। ये अक्टूबर 15 के बाद अपन लोग वो जो बाकी 16 क्वेश्चन है उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, बिकॉज बाकी 60 तो बना यार। उस 60 क्वेश्चन जो तू अटैम्प्ट करने की कोशिश करेगा, जो तेरी स्ट्रेंथ है पेपर के अंदर, उसके अंदर तू 50% मार्क्स लेके अगर आ रहा है, 30-35 क्वेश्चन तू ठीक करके आ रहा है, तेरा 98-99% आने वाला है। ये लोगों को पता नहीं होता है। एक और बात, रिपीटर से थोड़ा डर के रहना। रिपीटर्स बच्चे जो होते हैं उनसे थोड़ा सा डर के रहना। रिपीटर्स थोड़ी सी वाट लगा देते हैं और मतलब को वाट लगा देते, अच्छे तो होते हैं बट यार ये लोग काफ़ी होते हैं। कौन कौन रिपीटर है यहाँ पे चैट के अंदर बताना। इन लोगों ने एक बार कैट दिया हुआ है, ये आके तुम्हारा कंपटीशन बहुत ही मुश्किल करेंगे। इसको थोड़ा बच के रहना और इनसे थोड़ा बच के रहना, कंपटीशन और बढ़ता जाएगा। और तुम लोग अभी रिपीटर हो तो भाई कंपटीशन बढ़ाओ दुनिया का, इट्स गोन बी रियली हेल्पफुल। आगे बढ़ते हुए भाई, आगे बढ़ते हुए एक्सपेक्टेड कैट 2020। एक्सपेक्टेड कैट 2020 की बात करूँ तो मैं आपको बताया हुआ है, इस बार कैट यहाँ 2 घंटे का होगा, यहाँ कैट 3 घंटे का होगा। ये 2 स्ट्रेटजीज हैं इस बार जो कि हो सकती हैं आपके पास। यहाँ कैट 2 घंटे का होने वाला है, यहाँ कैट 3 घंटे का होने वाला है। अगर तू पढ़ाई कर रहा है, मेहनत कर रहा है, तो तेरे को फर्क नहीं पड़ना चाहिए कैट 2 घंटे का हुआ है या कैट तेरा 3 घंटे का हो। तेरे को बस लगे रहना है और पढ़ते जाना है। जिसको ये समझ आ गई उसके नंबर आने ही आने हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हुए रिपीटर्स, जो लोग रिपीट हैं, एक बार तुम कैट का स्ट्रेस वगैरह देख चुके हो, लाइफ इज गोना बी ईजियर फॉर यू राइट नाउ, तो इतना डरना मत, लगे रहना, ठीक है। आगे बढ़ते हुए बिल्ड सेल्फ कॉन्फिडेंस इन 1 सेक्शन। 2 तरह की अप्रोचेज होती हैं बाय द वे, मैं तुम्हें दूसरी स्टोरी बताऊंगा थोड़ी देर के बाद। एक तो सर मेरे को सिर्फ यही करना है, मेरे को सिर्फ कैट करना है
और मैं एक कैट का IIM की टारगेट कर रहा हूँ, मेरे को एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है, एक सेक्शन पकड़ूंगा। मतलब तुम वर्बल पकड़ सकते हो, क्वांट्स पकड़ सकते हो, DI पकड़ सकते हो, पर उसको पकड़ के एक्सेल कर लेना अगले 40 दिन तक, अगस्त 15 तक, मतलब इतना कर लेना कि एक सेक्शन के अंदर मेरा 99% आ जाए, ठीक है, 99% आ जाए, वो बहुत अमेजिंग रहेगा। कई लोग क्या करते हैं, एक सेक्शन नहीं पकड़ते हैं, मतलब दोनों बीच में करते हैं, वो भी ठीक है, बट तुम्हारे दिमाग के अंदर होना चाहिए कि मैंने ऑल सेक्शंस कर लिए, और जब कैट के अंदर DILR क्वांट के अंदर जो इजी क्वेश्चन आएंगे वो मैं क्रैक कर पाऊंगा फॉर श्योर। समझ रहे हो, ये अप्रोच बीइंग ऑनेस्ट ये मुझे ज़्यादा हेल्पफुल लगती है, पर पहले के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डर ज़्यादा है। मतलब ऐसा क्या है कि एक के अंदर सपोज करो तुमने 99% लिया है, वर्बल के अंदर तुमने किल कर दिया, तो जो RC है, जो वर्बल के अंदर तुमने किल कर दिया, बाकी के अंदर तू 8 क्वेश्चन ठीक कर लेना, दोनों के अंदर, DILR के अंदर भी और क्वांट के अंदर तेरी सेक्शन कट ऑफ क्लियर हो जाएगी, ओवरऑल तू 95-98 के आसपास पहुंच सकता है। ये स्ट्रेटजी नंबर 1 है। स्ट्रेटजी नंबर 2 है, हर सेक्शन के अंदर तू 92-95 लेके आ, 94 इन ईच सेक्शन, तीनों सेक्शन कर ले, अप्रॉक्सीमेटली 8 क्वेश्चन तूने ठीक किए हर सेक्शन के अंदर, तो तेरा ओवरऑल परसेंटाइल भी बढ़ सकता है। यू कैन टच 94-95 परसेंटाइल हियर अदर। जो तुम्हारी स्ट्रेटजी शूट करती है, हर बच्चा अलग होता है, हर बच्चे का करने का मेथोडोलॉजी अलग होता है, समझो। आगे, गुरु की जरूरत है कि नहीं, ये मुझे बहुत लोग क्वेश्चन, सर सेल्फ स्टडी कर रहा हूँ मैं, उनको एक सवाल पूछता हूँ, साला 10वीं से तो अपन ने यार ट्यूशन लगाई हुई है, 8वीं से ट्यूशन लगाई हुई है, मैथ्स की ट्यूशन लगवाई हुई है, तो एक गुरु की जरूरत है कि नहीं? इफ यू आस्क मी, 100% है। एक ऐसा गुरु ढूंढो जिससे लय जुड़ जाए। अगर तुम्हारी कैटकी के साथ लय जुड़ चुकी है, मेरी बातें तुम्हारे दिमाग के अंदर रिवॉल्व करती हैं, आई कैन टेल यू प्लान ऑफ एक्शन। हर मंडे आपको रात को मैं जगाऊंगा और बताऊंगा क्या करना है। एवरी मंडे नाइट आई मीट ऑल माई स्टूडेंट्स एंड टेल देम भाई ये करना है। बहुत से लोगों ने अलग कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करी होगी, उनको पता है कि टीचर पढ़ा तो रहे पर एक स्ट्रेटजी नहीं है, एक डायरेक्शन नहीं है। वो तुम्हें अगर चाहिए वो मैं आपको हेल्प करूंगा। तो मैं हफ्ते में 3 दिन बच्चों को मिलता हूँ, मंडे, वेंसडे, फ्राइडे, उसके बारे में करेंगे। सेल्फ स्टडी ओनली करनी है अगर तुम कैट दोबारा दे रहे हो। एक बार कैट दे चुके हो फिर सेल्फ स्टडी करो। कोई बंदा आपको बोलता है सेल्फ स्टडी कर सकते हैं यार, उसने एक ना एक बार कोई ना कोई कोचिंग लगवाई होती है। आई एम नॉट टेलिंग यू टू जॉइन अ कोचिंग इंस्टीट्यूट फॉर श्योर, बट इफ यू आस्क मी ऑनेस्टली, मैं इतना यूट्यूब पे फोर्स नहीं करता हूँ। वंस यूर स्टूडेंट विद मी, मैं जबरदस्ती बोलता हूँ यही करना है, यही करना है, यही करना है, क्योंकि कई लोगों के पास एक्सेस होता है, नहीं होता है, यू नो, फाइनेंशियल कंडीशन होती है, नहीं हो सकती। मैं बोलता हूँ सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट इज द इन्वेस्टमेंट ऑन यू। अगर तुम खुद पे इन्वेस्टमेंट करने पे डरते हो तो तू क्या करेगा यार? कोई भी कोचिंग का कोर्स अगर 15-18 हज़ार रुपये का है तो अपने आप को पूछना यार 18,000 रुपये मैं लगा रहा हूँ, 6 महीने का कोर्स है, 3,000 रुपये पर मंथ, या जो भी GDP इंक्लूडेड करके भाई एक साल का कोर्स है, या 24,000 का कोर्स है, 12 महीने का कोर्स है, और मेरे को यार 8 से 10 एग्जाम देने हैं, NMAT देना है, स्नैप देना है, 2,000 रुपीज़ पर मंथ मेरा जा रहा है ना, 8 एग्जाम देने। अगर मेरे को हेल्प हो सकता है, मॉक्स मिल सकते हैं, कोई मेरे को रोज मंडे को, तो वाई नॉट? खुद पे इन्वेस्टमेंट करने से लिए कभी डरना नहीं चाहिए। मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। आगे बढ़ते हुए चलो भाई, अब हम बात करते हैं 70% ऑफ कैट पेपर कहाँ से आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अर्थमेटिक 15% ऑफ द इंटायर कैट पेपर, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली 10 सवाल आए थे, 8 से 10 सवाल तुम्हारे 76 में से, विच इज अराउंड 15%। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। टाइम्स टू डिस्टेंस, टाइम एंड वर्क, मिक्सड एलिगेशन। जब तुम 40 डेज चैलेंज करते हो, 40 दिन में सिलेबस खत्म करते हो, तो पहले बैठ के इस टॉपिक को खत्म करेगा। एल्जेब्रा ज्योमेट्री के भाव काफ़ी कम हो गए। मैंने पूरा एनालिसिस किया पुराने के पुराने कैट के सारे पेपर्स का, सारे मॉक का, क्या क्या चल रहा है 2005 से लेके 2010 तक लेके पूरा एनालिसिस करके आप लोगों को बता रहा हूँ। 2005 में किसने सेटअप किया था, कौन पेपर सेटर था, तो बहुत सारी एनालिसिस जाता है बिफोर वी स्टार्ट गिविंग यू, चलो बेटा मॉक टेस्ट करो, मॉक के अंदर कितने नंबर आने। तो ये सब करके हमारा प्रेडिक्शन काफी एक्यूरेट होता है, तो इसलिए सुन लिया करो। नेक्स्ट वन, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। कैट के अंदर वर्बल के अंदर 2 पार्ट आते हैं, आपको पता होगा। एक होता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और दूसरा होता है पैरा जंबल हो गया, पैरा समरी हो गया। ये 2-3 तरह के सवाल आते हैं, पैरा जंबल, पैरा समरी और आउट ऑफ कंटेक्स्ट क्वेश्चंस। आउट ऑफ कंटेक्स्ट नहीं होता है, वो ऑड वन आउट होता है, मैं उसको आउट ऑफ कंटेक्स्ट बोलता हूँ। जब मैं पढ़ाता हूँ मैं उसको बोलता हूँ कचरा निकालने वाले क्वेश्चंस, आउट ऑफ कंटेक्स्ट। तो वो मिला के अप्रॉक्सीमेटली यार वो 8 से 7 क्वेश्चन आने वाले हैं। बट RC इज 23% ऑफ द इंटायर कैट। एक मिनट ध्यान से सुन, 23% ऑफ द ब्लडी इंटायर कैट। 18 क्वेश्चंस आउट ऑफ 76 इज 23%। भाई ये अप्रॉक्सीमेटली 1/4 ऑफ इंटायर कैट है। अब अपने आप को पूछ जरा कि तूने RC पढ़ने में कितना टाइम लगाया, तूने एओनेसिस पढ़े कि नहीं पढ़े। हाँ, तेरे को RC के बारे में मैंने बताया हुआ है, एओनेसिस पढ़ ले, स्मिथसोनियन पढ़ ले, गार्डियन पढ़ ले। दिस इज ब्लडी 23% ऑफ द कैट इज इक्वल टू टोटल अर्थमेटिक, टाइम्स टू डिस्टेंस, टाइम एंड वर्क, मिक्सड एलिगेशन, एवरेजेस, प्रॉफिट एंड लॉस पे तूने कितना टाइम लगाया और RC पे कितना टाइम लगाया, देख ले। वेटेज देख मेरी जान, इस पे लोग पढ़ते नहीं है, ये मिस्टेक हो जाती है। हाँ, यहाँ पे तुम पढ़ाई ज़्यादा करेगा। DLR की बात करते हैं। डेटा इंटरप्रिटेशन यार ये 33% ऑफ द इंटायर कैट है। 24 क्वेश्चन आउट ऑफ 76, अप्रॉक्सीमेटली 33%, 1/3 के आसपास। DLR पूरा अच्छे से कर लेना। DLR डिफिकल्ट आता है, बट जितने भी इजी क्वेश्चन होते हैं डेटा इंटरप्रिटेशन में, वो तो सॉल्व करना चालू हो जाना चाहिए। हम लोग क्या करते हैं कैटकिंग के अंदर, बच्चों को ऐसे एक हफ्ते की स्प्रिंट मरवाते हैं DLR की। चल बेटा सब काम बंद कर दे, क्वांट्स पढ़ना बंद कर दे, उसके बाद जाए कैट का पेपर उठा, 7 दिन पढ़ के बाद कैट का पेपर उठा और उसके अंदर DLR को अटैक कर। अटैक इतना ही करना है कि अगर सपोज को DLR के जितने भी सेट आते हैं, सपोज करो 4 सेट आते हैं, 5 सेट आते हैं, पिछली बार की कैट
की बात करें ऐसा था, 6 क्वेश्चन का सेट, 4 क्वेश्चन का सेट, 6 क्वेश्चन का सेट, 4 क्वेश्चन का सेट और एक और 4 क्वेश्चन का सेट, ऐसा था। सेट नंबर 1, सेट नंबर 2, सेट नंबर 3, सेट नंबर 4। जो बंदा जाके एक हफ्ता पढ़ने के बाद सिर्फ एक सेट, ध्यान सुनो, एक सेट सॉल्व करेगा 40 मिनट में, उसका 85 परसेंटाइल बन जाता है डीएलआर के अंदर 40 मिनट में। 10 मिनट ब्लडी पर क्वेश्चन, मेरी जान। तो एक क्विक टिप बता रहा हूँ, अगर तेरे साथ 40 मिनट का तेरे सामने पेपर आने वाला है, जब तू प्रैक्टिस कर रहा है, इसी स्पीड से प्रैक्टिस करके मैं एक सेट करूंगा सबसे ईजी वाला। और हर बार कैट के अंदर 2 सेट हमेशा ईजी होते हैं। एक से स्टार्ट कर, धीरे धीरे 2 सेट पे जा। अगर तूने 2 सेट सॉल्व कर लिए, 8 क्वेश्चन ठीक कर लिए, कितनी बार बता चुका हूँ, 24 में से दिस इज इक्वल टू 90 परसेंटाइल, 92 परसेंटाइल इनफैक्ट इन डीएलआर। इट्स ऑल अबाउट सिलेक्शन। तो मैंने इट्स ऑल अबाउट सिलेक्शन, सिलेक्ट कैसे करना है भाई, तू इतने डीएलआर कर ले ताकि ईजी क्वेश्चन अपने आप तेरे पास सामने बन जाए। पर एक कोशिश करना, पहले हमेशा बैठ के पूरा सिलेबस खत्म कर लेना, ठीक है। इसके बाद मैं तुम्हारी लास्ट स्टोरी बताने वाला हूँ। एक और अंकित करके बंदा है, उसकी बात बताता हूँ। बिफोर दैट, बिफोर आई टेल यू द स्टोरी, आई क्विकली अनाउंस आवर न्यू बैच एज वेल। अगर तुम्हें ये सारी की सारी चीज़ें खुद पढ़ सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो। अगर नहीं पढ़ी जा रही है, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो भाई कैसे पढ़ना चाहिए, प्लान ऑफ एक्शन सुन लो। पहली बात मैं हमेशा बोलता हूँ, जो लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं, फटाफट एक हफ्ता लगा के वैदिक मैथ परसेंटेजेस, एवरेजेस, रेशियोज कर लो। वीपार के बिना गुजारा नहीं है भाई। जिन लोगों ने कैट 2020 दिया, मुझे चैट के अंदर बताओ कमेंट करके, भाई वैदिक मैथ्स इंपॉर्टेंट है कि नहीं। कैट विद ऑल अबाउट स्पीड, यस और नो, फटाफट बताइए यार। स्पीड का एग्जाम हो गया, 40 मिनट मिलेंगे तेरे को, तूने पूरा एक साल पढ़ा हुआ है, 40 मिनट मिलेंगे पूरा का पूरा क्वांट सॉल्व करने के लिए, 40 मिनट मिलेंगे पूरा का पूरा एक साल की मेहनत वहाँ पे उगलने के लिए। तो टोटल मिला के 2 घंटे का अपने पास टाइम है। पहले बैठो, रोज का 1 घंटा। बाय द वे, कैन यू गाइस गिव मी 1 आवर एवरी डे? दिन का अगर तुम्हें 1 घंटा दे सकते हो ना, यू गैस कैन टेक दिस 40 डेज चैलेंज एज वेल। आई कॉल इट च्यवनप्राश। पहले वैदिक मैथ्स परसेंटेजेस कर, रोज का रोज 1 घंटा 1 घंटा 1 घंटा। ये रात को 7 से 8, 7 से 8। पहले हम तुम्हें, ये जादू की क्लास बोलते हैं हम लोग, वह कैलकुलेशन फास्टर करने का तरीका समझाएंगे, रेशियोज बताएंगे, परसेंटेजेस बताएंगे, काफ़ी मजा आएगा। उसके बाद हम गोना पुट यू टू डीएलआर मॉड्यूल। बाय द वे, ये बैच शुरू हो रहा है मंडे को। अगर तुम्हें मंडे के पहले वीडियो सुन रहे हो, आप लोग भी स्टार्ट कर सकते हो। पहला 1 हफ्ता मैंने आपको बताया डीएलआर का पूरा खत्म कर लो। 7 डेज आपको मिलेंगे डीएलआर मॉड्यूल पूरा का पूरा खत्म करने के लिए। खत्म मतलब उसका ईजी क्वेश्चन जो कैट में आएगा, जो मैं आपको 4-8 क्वेश्चन ढूंढने की बात कर रहा हूं, वो ओपन करेंगे। दिस इज 1/3 ऑफ द एंटायर कैट। देन विल पिक अप अलजेब्रा मॉड्यूल। छोटा मॉड्यूल है, 3 से 4 क्वेश्चन कैट के अंदर आते हैं। 1 हफ्ते के अंदर अलजेब्रा खत्म होना चाहिए। पता होना चाहिए यार, 4 सवाल आ रहे हैं कैट के अंदर 75 में से, 76 में से, तो तू क्यों मेरी जान इसके ऊपर महीने महीने लगा रहा है। 1 हफ्ते का टाइम है, इसको तुम दोबारा भी रिविजिट करेंगे। फिर ज्योमेट्री, ज्योमेट्री के अभी 2 या 3 क्वेश्चन आ रहे हैं, थोड़ा थोड़ा कम होना शुरू हो गया। मैक्स आउट 4 क्वेश्चन आपको ज्योमेट्री के आ सकते हैं, ठीक है, पर मिनिमम 2 क्वेश्चन तो आपको आने ही आने। मॉडर्न मैथ्स के 2 सवाल आने। ये छोटे छोटे टॉपिक है, इनको फटाफट से खत्म कर लो। आई रिपीट, ताकि इजी क्वेश्चन आए कैट का, तुम फाड़ सकते हो। ऐसे करके अरिथमेटिक रहेगा, स्पेशल टॉपिक रहेंगे। ये रोज रात को क्लास रहेगी 8 से लेके 9 बजे तक, एवरी डे फॉर द नेक्स्ट 40 डेज। सर मैं 40 डेज चैलेंज लेना चाहता हूँ, बहुत बड़े। कई लोग मुझे पिंग करते हैं, व्हाट्सएप भी आ रहा है आजकल लोगों का, जूम कॉल भी जितने सारे लोगों के साथ तो ये एक ही बोलते हैं, सर मैं 40 डेज चैलेंज लेते रहूँगा, 40 दिन के बाद क्या करेंगे। अरे मेरी जान, 40 डेज चैलेंज तो तेरे को पटाने के लिए, अगस्त 15 तक तू रुकेगा। उसके बाद तो एक बार पट गया ना मेरी बातों में कि भाई मेरे को पढ़ाई करनी है, व्हाट यू कैन डू इज यू कैन फिनिश द 40 डेज चैलेंज, यू कैन डू दिस चैलेंज अगेन। दोबारा बैठ और डीएलआर को दोबारा मॉड्यूल करिए, तो करना ही करना है। डीएलआर के भाई 7-7 दिन के, एटलीस्ट 21 दिन तो तुम्हें बैठ के पढ़ाया जाएगा। फिर सिमिलरली अलजेब्रा करना है, दोबारा कर अलजेब्रा। तो कई लोग 40 दिन को रिपीट करते हैं, दे डू 40 + 40, वो 2 बार कर लेते हैं, विच इज गुड। मैं तो ये 3 या 4 बार, अभी 150 दिन पढ़े हुए हैं, मिनिमम 3 बार तुम्हारा हर टॉपिक करवाया ही जाएगा। और हर बार जब हम रिपीट करेंगे 40 डेज 40 डेज 40 डेज, जिनको रोज 1 घंटा पढ़ना ही पढ़ना है, मैथ्स वीक है, वो लोग ऐसा प्रिपरेशन कर सकते हो। इसको बोलते हैं आइटरेटिव प्रोसेस, इसको एजाइल मेथोडोलॉजी बोलते हैं। आइट्रेशन में पढ़ाई करो, 40 दिन खत्म, 40 दिन खत्म, और धीरे धीरे अपना 90% टारगेट करो। हर सेक्शन के अंदर 8-8 क्वेश्चन तुम्हारे आने चाहिए। सर व्हाट अबाउट वोकैबुलरी, वर्बल एबिलिटी कैसे इंप्रूव होगा? भाई वर्बल तो मैं पढ़ाता हूँ। पहली बात, बिफोर दैट, इन दिस 40 डेज चैलेंज जो हम लॉन्च कर रहे हैं, एवरी मंडे नाइट आई एम गोइंग टू मीटिंग यू एंड टेलिंग यू भाई क्या करना है। इस मंडे को बैठ के क्या करना है, नए बैच में बताने वाला हूँ। इस हर मंडे को, इस हफ्ते का मैं लॉन्च करूंगा और बताऊंगा। इस हफ्ते हमारा डीएलआर है, डीएलआर में कौन से सवाल आए थे वो सब डिस्कशन करेंगे, सो दैट यू आर मोटिवेटेड। हमारे जो 24 में से हमने कितने क्वेश्चन इस हफ्ते में किए, और जब तेरे को मॉक देना उसको अटैक कैसे करना है। फिर बात करते हैं वर्बल एबिलिटी। वर्बल तो मैं पढ़ाता हूँ। वर्बल के अंदर 4 टॉपिक है, वोकैबुलरी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, पैराजंबल, पैरासमरी। मैं क्या करता हूँ, एवरी वेंसडे एवरी फ्राइडे मैं तुम्हें लॉकडाउन करूंगा 9 से लेकर 10 बजे तक। पीपल हु ऑलरेडी अटेंड द क्लासेस, कमेंट बताओ, आर दे अमेजिंग? अमेजिंग होती, टाइप करो अमेजिंग अमेजिंग इफ यू गाइस आर एंजॉयिंग द सेशन विद मी। तो भाई वोकैबुलरी क्लास होती है, फिर आरसी, फिर पैराजंबल। वेंसडे को करो तुम, इसको मैं बोलता हूँ वर्बल वेंसडे। वेंसडे को लॉक करो, वोकैबुलरी करो। वेंसडे से लेके फ्राइडे तक सिर्फ इसी की बात करेंगे, वोकैबुलरी की। भाड़ में जाए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन।
फ्राइडे को अपन आरसी करेंगे। इस फ्राइडे से लेके वेंसडे तक तेरे दिमाग के अंदर सिर्फ आरसी ही चलना चाहिए। मैं एक्चुअल कैट के पेपर सॉल्व करूंगा। इनफैक्ट पीपल कॉल मी गॉड ऑफ वर्बल, ये फलाना धमकाना। भाई गॉड वॉड नहीं, पर मैं दिल से पढ़ाता हूँ और कैट के पुराने पेपर सॉल्व करवा देता हूँ बच्चों को। तो उससे क्या होता है कि मेरा खुद का जो थॉट प्रोसेस नहीं है, वो कैट के पेपर सेटर का माइंड सेटअप है, वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे करके वेंसडे फ्राइडे चलते जाएंगे। लास्ट थिंग, ऑल ऑफ यू गाइस गोना गेट एन अपग्रेड टू द NIT IIT batches as well. What are these NIT IIT batches? All the folks who are NIT IIT, there is a special course for you. These guys come हफ्ते में 4 दिन, वेंसडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। वेंसडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। एक बार तेरा सिलेबस खत्म हो चुका है, तूने कोई और भी कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन की हुई है, पर तेरे को एडवांस लेवल की बात करते हैं, सैटरडे संडे को इनके साथ बैठो, टॉपर्स के साथ दिमाग की भसड़ करो, और 3 घंटे का एक और सेशन होगा जहाँ पे हम रियल कैट मॉक्स का आपको एक्सेस देंगे, जो आप एक्सेस लेके इसको पढ़ सकते हो। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द बुक्स। लोग बात करते हैं सर बुक्स कहाँ पे होनी चाहिए। देखो, एक तो अरुण शर्मा बुक है, अरुण शर्मा बुक लेके रख सकते हो, बट सच्ची बताऊं, इफ यू आर अ कैटकिंग स्टूडेंट यू गाइस हैव एक्सेस टू द सेम, अरुण शर्मा को थोड़ी सी साइड में रख लो। अगर नहीं है तो अरुण शर्मा को सेट कर सकते हो। मैं क्या बताऊंगा, सपोज करो मैं पढ़ाता कैसे हूँ, मैंने बोला इनको अरिथमेटिक करना है। भाई तुम अरिथमेटिक कर रहे हो, एक हफ्ते का टाइम है, जितना अरिथमेटिक ओवरव्यू कर सकते हो कर लो। यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस पे क्लिक कर, बुक खुलेगी नॉन डाउनलोडेबल फॉर्मेट में, बिकॉज हम चाहते हैं तुम ऑनलाइन पढ़ो इन द सेम और सिमिलर फॉन्ट एज यू गोना बी गेटिंग इन द एक्चुअल कैट एज वेल। ऑनलाइन पढ़, स्क्रीन खोल, उसको देख भाई ये बुक को पढ़ना कैसे है, चैप्टर बाय चैप्टर कैसे करना है। तो एक रोज तेरी लाइव क्लास रहेगी, नंबर 1 रोज का 1 घंटा, ये तेरे पास बुक रहेगी, बुक को सॉल्व करना है, छोटी छोटी प्यारी प्यारी किताबें, इसको सॉल्व करना, अपने नोट्स बनाते जाना और आगे बढ़ते जाना। ये रहेंगी तेरी बुक्स। तो खत्म। इसको एलओडी लेवल 1 है। और जो लोग ऑलरेडी टॉपर हैं, बहुत मेहनत कर चुके हैं, सर मेरे को तो टॉपर बनना है, मेरे को तो बस ऐसा बताओ कि व्हाट्स गोना बी द लाइक एक क्रक्स बता दो, 5 महीने के अंदर कौन सी किताब मैं पहले पकड़ूं, कौन सी किताब सॉल्व करूं। एलओडी लेवल 1 जो कि बाइबल्स हैं, वी कॉल देम कैटकिंग बाइबल्स, दे आर रियली अमेजिंग, बट तुम्हारा फाइनल गोल होना चाहिए ये वाली किताब करनी है। वो कौन सी है? एलओडी लेवल 2। एलओडी लेवल 2 क्या है? एलओडी लेवल 2 के अंदर मैंने बहुत शॉर्ट करके ना 100 मस्ट सॉल्व आरसी के क्वेश्चंस कर दिए। अगर तुमने विदुषी का वीडियो सुना हो, ये पकड़ के दिन के 4 आरसी सॉल्व कर रही थी, लास्ट के 25 दिन उसने किए है और शी इज 99.33, काफी अमेजिंग है। 100 मस्ट सॉल्व पैराजंबल्स, 24 मस्ट सॉल्व पैरासमरी, क्वांट्स की फॉर्मूला बुक, 100 मस्ट सॉल्व अरिथमेटिक क्वेश्चन, ये सब सॉर्टेड है। अरे मेरी जान, ये अगस्त 15 के बाद तू बैठ के, जो तेरा लॉकडाउन नंबर 2 है, अगस्त 15 से लेके तू बैठ के अक्टूबर 15 तक ये सब सॉल्व करेगा। 15 मस्ट सॉल्व अलजेब्रा क्वेश्चन, यार इसके बाहर से सवाल नहीं आते हैं। आईआईटी का पेपर नहीं है। 100 मस्ट सॉल्व ज्योमेट्री क्वेश्चन, ऑल क्वेश्चंस आर डिफरेंट, दे आर आल्सो रियली अमेजिंग। सर इसके साथ साथ मेरे को हेल्प चाहिए, मैं खुद कैसे पढ़ाई करूंगा, मेरे को और रिवीजन वीडियो लेक्चर्स चलेंगे? बिल्कुल तेरे को रिवीजन वीडियो लेक्चर्स चलेंगे। सर मेरा एलओडी लेवल 1 है, अभी तो मैं प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, या मैंने कैट पहले दिया हुआ है, एलओडी लेवल 1 है, बहुत बढ़िया। अरिथमेटिक पढ़ रहे हैं इस हफ्ते में, यहाँ पे जा, अरिथमेटिक के 22 सेशन तेरे पास बहुत ही प्यारे तरीके से रिकॉर्डेड रहेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है, यहाँ पे पढ़ 3 लेसन है। बाय द वे ऑल ऑफ दीज आर डन बाय टॉपर्स ऑफ कैट देमसेल्व्स हु आर रियली अमेजिंग। तो जो तेरे को टॉपिक मिलेगा उसके तेरे को शॉर्टकट्स वाले भी वीडियोस मिल जाएंगे। सर एलओडी लेवल 2 करना है, सर पुराने पेपर सॉल्व करने हैं। अरे मेरी जान, ये ले, IIM लखनऊ के प्रोफेसर है सुधांशु सर, बहुत प्यारे इंसान है। उन्होंने वैदिक मैथ्स, अरिथमेटिक, अलजेब्रा, नंबर्स के 30 वीडियोस भी डाल दिए। तू हेडफोन लगा, साथ साथ में इसको पढ़ ले। बुक्स नहीं भी इतना फॉलो कर पा रही, वीडियोस देख के पॉज करके तू बहुत ही रेविंग रिव्यूज है इन वीडियोस के अंदर भी। तो जो लोग ऐसा पढ़ना चाहते हो, एलओडी 2 के शॉर्टकट्स हैं, जो लोग इस कोर्स को लेना चाहते हो, भाई ये शॉर्टकट्स पक्का देख लेना। ये 20 वीडियोस हैं, यू विल थैंक मी लेटर, दे आर डन बाय कैट 99.99 एज वेल। लास्ट थिंग, मॉक्स। कितने मॉक्स देने चाहिए? जो लोग अभी प्रिपरेशन कर रहे हो, यार मेरे को नहीं पता, तेरे को 30 मॉक देने चाहिए। तू दे सकता है, नहीं दे सकता, मेरे को नहीं पता। मैंने एक सीक्रेट सॉस बोला है लोगों को कि भाई रियल कैट मॉक्स भी दे सकते हो। व्हाट आई डू इज आई गिव माई स्टूडेंट 33 मॉक्स। ये इसके अंदर पहले तो 3 एक्चुअल कैट के पेपर होते हैं। जितना पढ़ाई की है, एक एक्चुअल कैट का पेपर संडे को उठ के दे दे यार, देख ले क्या होगा। हाँ एक्लेमेटाइज फेज है, समझ ले। फिर स्लॉट नंबर 2 दे दे यार, फिर स्लॉट नंबर 3 दे दे यार, ये 3 दे दे। उसके बाद रियल कैट मॉक्स पे आ जा। रियल कैट मॉक्स डन बाय IIM अहमदाबाद गाइस, बहुत अमेजिंग लोग हैं। और पहली बात तो उसके बाद व्यू सोल्यूशन पे क्लिक करना, उसके बाद तेरे को पता चलेगा कि भाई तूने मॉक कैसे सॉल्व किया और टॉपर ने सॉल्व किए थे। ये सोल्यूशन तो है ही है, पर ये टॉपर 2 घंटे सॉल्व भी करेगा, तेरी स्क्रीन के तेरे साथ साथ बैठ के कट सॉल्व करेगा। तेरे को पता चलेगा कि भाई ये टॉपर कैसे सॉल्व कर रहा है। मैं हमेशा बोलता हूँ तुम्हारा लेवल 2 रुपये का है, टॉपर का लेवल 10 रुपये का है, धीरे धीरे उस लेवल को ऊपर लेके। ये मोइना के FMS का बंदा है। इनफैक्ट दिस गाय हु इज अ कैट 100 परसेंटाइलर also who will be solving the mock for you. Can you guys beat it? A cat 100 परसेंटाइलर। और इसके अंदर तुम्हें एक्सपेरिमेंटल मॉक मिलेंगे। व्हाट इज एक्सपेरिमेंटल मॉक? पता नहीं कैट कैसा होने वाला है भाई इस बार, है ना। 76 क्वेश्चन आने वाले हैं। कितने क्वेश्चन? हर 3 मॉक के बाद IIM अहमदाबाद गाइस टोल्ड मी सर एक्सपेरिमेंटल रखते हैं, बिकॉज इस बार के जो पेपर सेटर उनको भी उन्होंने पढ़ाया हुआ है, दे आर लाइक रीसेंट अलुमनाइज ऑफ IIM अहमदाबाद। तो वो बोल रहे हैं सर थोड़ा एक्सपेरिमेंटल भी रखते हैं। एक्सपेरिमेंटल मॉक भी आपको हर 3 मॉक के बाद, मतलब जिसके अंदर थोड़ा लेवल अप होगा, लेवल डाउन होगा। तो बॉयज एंड गर्ल्स, इन शॉर्ट आई हैव गिवन यू द एंटायर शेड्यूल। और मैंने बताया कि तुम कैट क्रैक कर सकते हो कि नहीं, ये तेरे को खुद को पूछना है कर सकता है नहीं। एक मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर कैट क्रैक करना है, अगर मेहनत करनी है, तो मुझे ऐसा कुछ सुंदर
सा मैसेज कर देना, बिकॉज ये काफ़ी अमेजिंग जर्नी है। सर आई गॉट अ कॉल फ्रॉम SPJain मार्केटिंग, वेरी गुड। फिर मुझे मैसेज करता है सर आई गॉट अ कॉल फ्रॉम IIM इंदौर, मैंने ओहो बल्ले बल्ले। फिर बोलता है थैंक यू सर, ऑल दो IIM लखनऊ नहीं हुआ सर, 98.86 पे भी IIM लखनऊ नहीं हुआ। मैंने बोला सुपर डुपर प्राउड, थैंक यू सर। सर कैलकाटा इंटरव्यू गुड, अच्छा हुआ, ये हुआ, कल FMS का इंटरव्यू है सर, क्या करना है सर, ये मेरा फ्रेशर है ये फिर FMS का जब कॉल आया तो ये ऐसे करके मेरे को अपना एक्सपीरियंस बताया, अच्छा गया सर, हो जाएगा। खुद बोल रहा है साला हो जाएगा, समझ रहे हो। पहले बीच में लग रहा है IIM लखनऊ नहीं हुआ, फिर मुझे बोलता है सर हो गया सर, बढ़िया है सर, आ गया सर, आ गया सर, अब बस कलकत्ता और FMS का वेट है। मैंने बोला वाह वाह वाह, सुपर डुपर गुड। FMS भी कन्वर्ट हो गया, कलकत्ता भी कन्वर्ट हो गया। फिर मेरे साथ जूम कॉल की इसने इन द वेटिंग रूम। अरे गाइस नहीं, आरी को नहीं भी, रात को 1:25 में मैसेज आया था, मेरी जान तू बस पढ़ाई कर, इतना सवाल जवाब मत करो यार ऐसे। मतलब मेरे पास हज़ारों लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कि ऑल थैंक्स टू यू द इन डेप्थ प्रिपरेशन, मतलब बहुत सारे लोग हैं काफ़ी मेरी तो बस मेहनत करनी है। हाँ मेरी रुशिल देखो IIM अहमदाबाद का है। तो बॉयज़ एंड गर्ल्स प्लीज़ प्रिपेयर हार्ड, दैट्स व्हाट आई वांट टेल यू, एंड इट्स नॉट अ डिफिकल्ट गेम, इट्स एन माइंड गेम फॉर श्योर। सो कैट इज अ माइंड गेम। 40 डेज चैलेंज शुरू हो रहा है मंडे से, इसका एक्सेस तुम्हें मिल सकता है। और बाय द वे इफ यू गाइस वांट एक्सेस टू द CATKing कोर्सेज, मैं नीचे बता देता हूँ आप लोगों को, दीज आर द 2 कोर्सेज अवेलेबल। 1 जिनको लग रहा है, खुद को लग रहा है कैट के लिए कम टाइम है, इंटेंसिव कोर्स चेक कर सकते हो। इट्स अ 1 ईयर कोर्स, 1 साल आप हमारे साथ रहेंगे। अगले मार्च अप्रैल तक आपको सारे एग्जाम्स की तैयारी कराई जाएगी। कैट नहीं हुआ तो जैट नहीं हुआ तो नार्सिमोजी नहीं हुआ तो स्नैप। बाय द वे स्नैप का भी दे देना भैया, 1 घंटे का एग्जाम रहता है, 60 मिनट का एग्जाम है और 50 क्वेश्चन ठीक करने वाला SIBM जा रहा है। एवरेज पैकेज 22 लाख, लोगों को पता ही नहीं है। नार्सिमोजी के 3 अटेम्प्ट होते हैं भाई इंडिया में, एक ही एग्जाम के 3 अटेम्प्ट, कैन यू गाइस बीट इट। तो भाई ये भी दे सकते हो। इंटेंसिव कोर्स प्राइस चेक करना, देयर ऑलवेज डिस्काउंट्स गोइंग ऑन। 42,000 का कोर्स है, इट्स अवेलेबल फॉर अराउंड 24,000 रुपीज़। एंड जो टर्बो कोर्स है सर, टर्बो कोर्स इज ऑल्सो अमेजिंग कोर्स। सिर्फ IIM जाना है सर, नवंबर तक मेरा साथ दो, नवंबर तक हम लोग रहेंगे। वीकेंड बैच भी है, वीकडे बैच भी है, वो आप डिटेल्स ले सकते हो, पर मुझे दिन का 1 घंटा कमिटमेंट चाहिए। सच्ची बताऊँ 1 घंटा मैं बोलता हूँ, वंस यूर अ पार्ट ऑफ द CATKing फैमिली ले ली जाएगी आपकी, ठीक है, पर 1 घंटा आप लोगों को लाइव लेक्चर अटेंड करना है। अरे पढ़ो यार पढ़ो, मैं चाहता हूँ तुम आगे बोलो सर और पढ़ाओ सर और पढ़ाओ। तीसरा एडवांस कोर्स है, एडवांस इज ओनली रिकॉर्डेड सेशंस, आई वुड नॉट रिकमेंड यू द ओनली द एडवांस कोर्स, पर टर्बो चेक कर लें, टर्बो इज एन अमेजिंग कोर्स। ये आफ्टर डिस्काउंट्स करके 30,000 का आपको 17,700 में हो जाएगा। इट इंक्लूड्स एवरीथिंग व्हाट्स रिक्वायर्ड टू क्रैक योर ब्यूटीफुल एग्जाम कॉल्ड कैट। ऑलराइट बॉयज एंड गर्ल्स, थैंक यू सो मच जॉइनिंग इन एंड होप दिस वीडियो वाज हेल्पफुल। इफ यस, डू इट ऑन द लाइक बटन और मेहनत करिए। हाँ मेहनत करिए, मेहनत, सक्सेस अवेट्स ओनली फॉर दोज हु गोना वर्क हार्ड। मेरा काम है तुम्हें मोटिवेटेड रखना, और भाई मैं हमेशा बोलता हूँ मेहनत तुम्हारी, स्ट्रेटजी मेरी, और साथ भगवान का। अब पूर्वी का भी जो मैसेज आता है, पूर्वी ने लिखा बाय गॉड्स ग्रेस सर आई गॉट दिस, समझा। एंड इट्स एन अप्स एंड डाउन्स जर्नी, होते रहेंगे, तुम मेहनत करो एंड आई विल बी देयर टू गाइड यू। थैंक यू सो मच जॉइनिंग इन बॉयज एंड गर्ल्स, होप दिस वीडियो वाज हेल्पफुल। लग जा मेरी जान, अभी लग जा, जुलाई शुरू हुआ है, टाइम है, तू कर सकता है। मैंने 1000 लोगों को IIMs में पहुंचाया, मुझे पता है तू कर सकता है यार। हाँ बस अंदर से आवाज निकाल और शुरू हो जा। इफ यू गाइस वांट टू जॉइन द 40 डेज चैलेंज, नीचे लिंक मिलेगा, रब दा नाम लो तो शुरू हो जाओ। गॉड ब्लेस यू गाइस, टेक केयर, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।